أعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين وأحمده فوق حمد الحامدين. بسم الله تعالى. سب سے پہلے میں شیخ جعفری علی دانش صاحب زینت محفل مہمان خصوصی غازی جنگ سن 1971 احمد حسین صاحب اساتذہ کرام محترم والدین طلبہ طالبات اور بالخصوص ہمارے پروگرام کو کوریج دینے والی میڈیا کے نمائندگان السلام علیکم. آج مجھے نسبتاً خوشی محسوس ہو رہی ہے کیونکہ ہم نے پروگرام جو ترتیب دیا تھا وہ 2.5 سے 3 گھنٹے کا پروگرام تھا. کچھ ابتدا کرتے ہوئے لیٹ ہونے کی وجہ سے یہاں نماز کے وقت تک پہنچ گیا, اس لیے میں مختصر ہی کرنا چاہوں گا تاکہ نماز کے وقت میں بھی خلل نہ پڑے. سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ تمام کا کہ جنہوں نے ہمارے اشتہار کو, کال کو, پروگرام کو کچھ سمجھ کر یہاں تشریف لایا. لیکن جو ہماری توقعات تھی اس سے بہت کم تعداد میں آپ تشریف لائے, حالانکہ ہم نے ایک اشتہار چھپوا کر بازار میں بھی چسپان کروا دیا تھا, مختلف علاقوں میں بھی بیچ دیا تھا, بچوں کے ساتھ گھر گھر پیغام بھی پہنچا دیا تھا. اس کے باوجود والدین کی شرکت جو ہے نا وہ نہ ہونے کے برابر ہیں. انشاءاللہ ہم نا امید نہیں ہیں, اس طرح کے پروگرام ہم وقتاً فوقتاً ترتیب دیتے رہیں گے. آپ جو صاحبان معرفت یہاں تشریف لائے ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ یہ پیغام لے کے جائیں, اپنے محفلوں میں بیان کریں کہ ان کو بتا دیں کہ ہمیں جانا چاہیے. باقی ہمارے تعلیمی عمل جو ہے وہ جتنا ہم سے ہو سکتا ہے وہ ہم کر رہے ہیں. اس طرح کے جتنے بھی پروگرام ہم یہاں پہ منعقد کرتے ہیں اس میں بھی بہت سارے لوگوں کے کنٹریبیوشن ہوتے ہیں, پس پردہ اور پیش پردہ بہت سارے لوگ کام کرتے ہیں تو پھر کچھ آپ کے سامنے پیش کیا جا سکتا ہے. تو اس معاملے میں میں بالخصوص اپنے سکول سے, ویسے تو یہ ہمارے دونوں سکولوں کے کمبائن پروگرام ہیں, اس سکول سے بالخصوص ہمارے اسٹاف میں سے اشرف حسین صاحب, قاسم علی صاحب, احسان علی صاحب اور خادم حسین صاحب, ان کا میں انتہائی مشکور و ممنون ہوں کہ انہوں نے زیادہ کیونکہ میرے مصروفیات کی وجہ سے میں خود زیادہ نگرانی نہیں کر سکا, بلکہ زیادہ ہی کیا, بالکل بھی میں نگرانی نہیں کر سکا. جو کچھ آئٹم آپ نے یہاں دیکھا وہ میرے لیے بھی بالکل نیا تھا, بالکل نیا تھا. حالانکہ میں شیخ صاحب سے گفتگو کر رہا تھا کہ کچھ بچے جو ہے مائک کو بالکل سامنے رکھنے کی وجہ سے جو بول رہے تھے وہ میرے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. تو ان تمام چیزوں کو پیش کرنے کے لیے بہت سارے عوامل کار فرما ہوتے ہیں, اس میں انشاءاللہ ہم نگہار پیدا کرنے کی کوشش کریں گے. بہت ساری جگہوں پر میں نے خود محسوس کیا کہ اصلاح کی ضرورت ہے, لیکن اس اصلاح کے لیے کیا کرنا چاہیے, اس کے لیے ہر ایک بندے کو جو اس پروگرام سے منسلک ہے, جو ان اداروں سے منسلک ہے, ہر ایک کو دلچسپی لینے کی ضرورت ہے. راہ فرار تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے, راہ فرار جب ہم تلاش کریں گے, جلدی یہاں سے ہم جانا چاہیں گے, جلدی ہم فارغ ہو جانا چاہیں گے, تو ہمارا آئندہ آنے والے پروگرام سے بھی متاثر ہوں گے. یہ ہمارا وتیرہ نہیں ہونا چاہیے, ہمیں جتنا ممکن ہو سکتا ہے یہاں پہ زیادہ وقت صرف کرنے کے لیے آمادہ ہونے کی ضرورت ہے. تو اس معاملے میں ہر کام جو ہے نا, بالخصوص ہمارا یہ تعلیمی عمل جو ہے, یہ میں بار بار کہتا رہتا ہوں کہ والدین, طلبہ اور اساتذہ پر مشتمل ایک عمل ہے. اس میں صرف اساتذہ بھی کچھ نہیں کر سکتے,
सिर्फ तलबा भी कुछ नहीं कर सकते हैं, सिर्फ वालिदैन भी कुछ नहीं कर सकते। तीनों का अगर राबिता हो, तीनों का अगर ताउन साथ में हो, तो इंशाल्लाह हम इससे भी बेहतर से बेहतर प्रोग्राम हम कर सकते हैं। ये सिर्फ दो तीन चार दिनों की तैयारी का समर आपके सामने है। अगर हमें 10 दिन 15 दिन तैयारी के लिए टाइम मिले तो हम इससे भी बेहतर प्रोग्राम और इससे भी बेहतर पैगाम हम इन्हीं प्रोग्रामों के ज़रिए मुआशरे तक पहुंचा सकते हैं, और न सिर्फ पहुंचाना बल्कि उस पैगाम पे अमल भी करवा सकते हैं। तो इस्लाह की ज़रूरत है। मैं इन तमाम की क्रेडिट जो है हमारे असातिज़े किराम बिलखुसूस गर्ल्स हाई स्कूल ओल्डिंग के असातीज़ और बॉयज़ हाई स्कूल के जिन असातिज़े किराम का मैंने अस्माए गिरामी यहाँ लेने की जसारत की, वो उन्होंने बहुत मेहनत की है। और इस्लाह का जो क्या कहते हैं जी, इस्लाह का जो फील्ड है वो कभी ख़त्म होने वाला नहीं होता है। गलतियां हम करें तब जाके हम उसकी इस्लाह कर सकते हैं, कुछ करें ही ना तो हम किस गलती की निशानदेही करें। आपके सामने भी आपने भी महसूस किया होगा, कई अल्फाज आपने गलत सुने होंगे, कई हरकत और सकनात आपको गलत महसूस हो चुके होंगे, लेकिन उनकी इस्लाह हर एक की जिम्मेदारी है। हर एक अगर इसमें हिस्सा ले लें तो इससे भी बेहतर प्रोग्राम हम मुरतब कर सकते हैं। आखिर में आज के दिन के हवाले से, हम ये जो मनाते हैं हर दिन को एक मुनासिबत के साथ हम मनाते हैं, उस दिन की अहमियत को अगर आप जान के आ जाएं तो उसमें मज़ीद निखार पैदा हो जाती है, उसमें मज़ीद दिलचस्पी पैदा हो जाती है। आज का जो दिन है वो हमारे कौमी शहीदों का, हमारे इलाकाई शहीदों का, जो जानों का नजराना है, उनको खराज तहसीन पेश करना ही नहीं है बल्कि क्या है, उस जज्बे को हमारे आने वाली नस्ल और मौजूदा नस्ल में उस जज्बे को उजागर करना असल मकसद है। ये जज्बा अगर आप किसी भी तरीके से उजागर कर सकते हैं तो वो हर काम बेहतर है। अगर इस जज्बे को किसी भी आपकी हरकत की वजह से ठेस पहुंचता है तो आपका हर हरकत नाजायज है, वो नुकसानदेह है। तो आज हमने वतन अजीज की दिफा का जो दिन है वो मनाया है, और इंशाल्लाह आगे मनाते रहेंगे इस जज्बे के साथ कि हम इस वतन के लिए कट मरने के लिए हर दम तैयार है। क्यों? क्योंकि आज़ादी, आज़ाद वतन, उन लोगों से जाकर आप पूछिए जो अब भी मगलूब हैं, जो अब भी सितम सह रहे हैं, जो अब भी मजालिम सहते हुए आ रहे हैं। फलस्तीन के मुसलमानों से जाके आप आज़ादी की आप कदर पूछें, आप वहाँ पे जाके दिफा का जो मराहिल है उसका उसको मुलाहिजा करें, आप इधर जाके कश्मीरी हुर्रियत पसंदों से आप जाके पूछें कि दिफा करना क्या होता है, दिफा ना करें तो क्या होता है, इसका नतीजा कैसे भुगतना पड़ता है, वक्त क्या होता है और वक्त पे दिफा करने की ज़रूरत क्यों महसूस होती है। ये तमाम जज्बे ऐसे हैं जो हमारी दिलों में होना चाहिए, और सिर्फ दिलों में नहीं बल्कि हमारे जज्बात से इजहार होना चाहिए, और सिर्फ जज्बात में नहीं, जज्बात के इजहार से हमारे आने वाले नस्लों के सीनों में भी इस जज्बे को ठोंस ठोंस कर भर देने की हमें ज़रूरत है। और हम अहद करते हैं इंशाअल्लाह रहमान पाकिस्तान का हर बच्चा, हर बूढ़ा, हर जवान, बिलखसूस खित्ते बल्तिस्तान और हम महाज एरिया के अवाम की जानिब से मैं ये यकीन दिलाता हूँ और ईमान रखता हूँ कि हम इस वतन के लिए किसी भी किस्म की, किसी भी दर्जे की कुर्बानी से दरेग करने वाले नहीं हैं। हमारे आने वाली नस्लें भी इंशाल्लाह इसी जज्बे से सरशार होंगी। मैं कुछ ज़्यादा ही बोल गया हूँ, तो इंशाल्लाह हम अगले किसी और प्रोग्राम में शरीक होंगे इसी जज्बे के साथ, इसी वलवले के साथ, लेकिन इस वतन को कायम रखने के लिए हमें
एक शेर है, उसमें हमारे तमाम जो आने वाले प्रोग्राम से, किए हुए प्रोग्राम से, आज का ये जो प्रोग्राम है, इन तमाम का खुलासा इसमें किया जा सकता है कि सिर्फ असातिज़े इकराम कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ तलबा कुछ नहीं कर सकते, ना तालीमी अमल को, ना कौम को तरक्की देने के लिए, ना, बल्कि हर एक को अपने हिस्से का काम करने की ज़रूरत है। तो इस शायर ने क्या कहा है, मिलजुल के अर्ज़ पाक को मिसले इरम करें, मिलजुल के अर्ज़ पाक को मिसले इरम करें। इरम होता है एक मजाजी बहश्त। अगर हम सब मिल के करने पे आ जाएं तो दुनिया में हम क़यामत से पहले एक नमूने का बहश्त दुनिया में हम इस वतन को, इस वतन अजीज़ पाकिस्तान को, इस ममलकत खुदादाद को हम बना सकते हैं। तो वो क्या कहता है, मिलजुल के अर्ज़ पाक को मिसले इरम करें, कुछ काम आप कीजिए, कुछ काम हम करें। और मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आप अहद करें कि हम मिलजुल के काम करेंगे, मिलजुल के आगे बढ़ेंगे, सिर्फ तामीरी तनकीद करेंगे, तकरीबी तनकीद नहीं करेंगे, हसद की बुनियाद पर तनकीद नहीं करेंगे, आप बोझ की बुनियाद पर तनकीद नहीं करेंगे, तामीरी तनकीद करेंगे, और वहाँ तनकीद करेंगे जहाँ तनकीद करना चाहिए। बाजार में आप तनकीद नहीं करेंगे, वहाँ पर कोई फ़ायदा नहीं है, जहाँ जहाँ पर जो तनकीद मुनासिब है वहाँ वहाँ पर आके आप अगर आप तनकीद करें तो इंशाअल्लाह गलती से मुबर्रा बहैसियत इंसान कोई भी नहीं हो सकता, कोई भी नहीं हो सकता, और कोई भी नहीं हो सकता। अपने आप को फरिश्ता सिफत बना के पेश करने की आदत हम छोड़ दें, अपने गलतियों की, अपने गरीबान को जानकर अपने गोसा के अंदर भी जरा देखने की कोशिश करें, फिर जाके क्या के दूसरे की तरफ इशारा करें। दूसरे की तरफ इशारा जब किया जाता है तो आप मुलाहिजा करेंगे कि एक उंगली दूसरे की तरफ होता है, चार उंगलियां आपकी तरफ इशारा कर रहा होता है। पहले अपने आप को देखो, पहले अपने आप को देखो, अपने आप को देखो, फिर जाके आप तनकीद करें। देख के तनकीद करें, तहकीक करके तनकीद करें। उस तनकीद को हम सर आंखों पर बिठाएंगे, पलकों पर बिठाएंगे, उसको दूर करने की कोशिश करेंगे। और मैं ये भी आपको बता देता हूँ कि तमाम गलतियाँ जिनकी आप निशानदेही करते हैं वो हम अपनी बिसात पर कोशिश तो कर सकते हैं, लेकिन मुकम्मल खातिमा कायम आले मोहम्मद के ज़हूर के बाद ही मुमकिन हो सकता है, अभी मुमकिन नहीं है। वमा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन।